हमारे प्लेनेट अर्थ जहाँ पर रेन वाटर यानी पानी की होती है, वहीं हमारे सोलर सिस्टम के दो प्लेनेट्स यूरेनस और नेपच्यून, जिन्हें हम वरुण और अरुण ग्रह के नाम से जानते हैं, वहाँ पर डायमंड्स की बारिश होती है। और इसकी वजह वहाँ का लैंड सरफेस है, जहाँ पर मिट्टी या पत्थर की बजाय ज्यादातर मात्रा में गैस मौजूद है। और इन प्लैनेट्स का टेम्परेचर 200 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा रहता है। और टेम्परेचर इतना गर्म होने की वजह से आसमान से गिरी हुई गैसेस जमीन तक पहुँचते पहुँचते सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती हैं, जो कि बिल्कुल डायमंड्स की तरह दिखाई देती हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आप ऐसे ही और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।